Welcome to this special and very painful episode of the coordination between Newsclick and Communalism Combat. We have with us very special guests today, Mrs. Zakia Ehsan Jafri and Ms. Nishrin Hussain, Ehsan Jafri Saab's daughter. And we will be speaking to them specifically on the 15-year remembrance of the Gujarat genocidal carnage. Thank you, Zakia Pa, aap hamare saath hain. हमारे साथ बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया 15 साल बीत चुके हैं ये 15 साल में आपने क्या उम्मीदें रखी और आप आज ये दिन को क्या महसूस करते हैं ऐसा है कि मुझे तो हमेशा उम्मीद ही है परवरदिगार से कि हम हिंदू मुसलमान सब एक हैं और एक मिलके रहेंगे और जाफरी साहब का तो यही कहना था सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा और हमेशा सब ने मिलजुल के वो रहते थे कभी किसी को अपनी आंखों से उछल नहीं करा जो भी आता था उसका बराबर से ये नहीं सोचते थे कि हिंदू और ये बराबर से इंसाफ के साथ उनका केस लड़ते थे इस तरह से तो मुझे तो हमेशा ये उम्मीद ही कि मुझे वहाँ से जरूर इंसाफ मिलेगा क्योंकि जाफरी साहब की सच्चाई ऐसी थी जो मुझे आगे लेकर आएगा आज आप गुलबर्ग सोसाइटी में नहीं है और आज दिल्ली में है तो गुलबर्ग सोसाइटी की कमी महसूस कर रही है देखिए मैं वहाँ पर अहमदाबाद में भी अभी वहाँ पर गुलबर्ग सोसाइटी में सब इस तरह का ही सब है वहाँ पर मैं वहाँ भी हाजिर होती हूँ आप यहाँ पर आने वाली थी तो मेरे को तनवी ने बोला वहाँ पर वो आने वाली है रिश्ता भी आने वाली है जिनका नाम मैं भूल जाती हूँ तो सत्या पर इंसाफ को लेकर आपकी क्या उम्मीद है आज इंसाफ को लेकर क्या उम्मीद है आप उम्मीद तो है मेरे को नहीं क्या मिलेगा इतनी मैं इतनी जद्दोजहद कर रही हूँ कहाँ कहाँ जाती हूँ जहाँ आप मेरे को बुलाते हैं वहाँ चलिए अब तो ज़रा मेरी तबीयत थोड़ी ढल भी गई है लेकिन कब से मैं जाती हूँ जहाँ भी जाने का होता है तो अहमदाबाद भी जब होता है 26 तारीख का तो मैं ज़रूर जाती हूँ लेकिन अब फिर साफ करता मेरे को उम्मीद है ही नमाज पढ़ती हूँ दुआ करती हूँ आपको परवरदिगार दें सब दुआ करती हूँ परवरदिगार वहाँ मेरे लिए इतनी जद्दोजहद कर रही है कि तो मेरे को भले इंसाफ पर किसका को तुम मुझे इंसाफ देना निश्रिन थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस व्हाट वुड यू लाइक टू से टू What would you like to tell us? नहीं मैं यही कहूँगी कि मतलब जस्ट लुक एट द पीपल एंड स्पेशली द स्टूडेंट्स हु आर द फ्यूचर ऑफ आर कंट्री आर हियर एंड कॉन्स्टेंटली द लास्ट 15 ईयर्स देर हैज़ बीन दिस नॉलेज दैट देर हैज़ बीन समथिंग अनजस्ट बींग डन राइट एंड दे नो आई थिंक मोर पीपल आर नॉट एक्नॉलेजिंग बट दे अंडरस्टैंड योर स्ट्रगल द अमाउंट ऑफ efforts you have put in, like you said, the details and the time and everything that you have done, they know what you have done and there is nothing wrong in that. It's just that the justice is actually slowly going to be achieved. And I really have a hope that we will achieve. I mean, it's India. I cannot believe that, you know, India is going to ignore all these facts and deny us justice. Tell us a few words about the Ahmedabad you grew up in, the Ahmedabad of 1969 and the Ahmedabad of 2003 and thereafter. So 1969, I don't remember that much, but I do remember the house. I don't know why, but the I do have those flashes in my memory. I do have these flashes where, like, I do see that we are running on the tracks. That has never gone away, even though I was so young. I do have a couple scenes from the Sahalam camp. I had typhoid actually. Then she also told me that you were sick and it was we couldn't give you proper care. And I do remember the coal train, you know. The coal train where we actually had to sit because we didn't find any place. We didn't want to, actually Abbas, like Ammi said, like, you know, before that, when everybody was running and remember, with me was my Chacha Jan, my Chachi Jan and their two kids, my Dada Jan and Dadi Jan. So we were the whole family and there were other people from the complex and we decided not to stay in the station because there were lights. So that's why we had to find the one standing coal train safe place. So that's my memory of 1969 and the house. Okay, and then you talk about 2002. Between 1969 and 2002, I have beautiful memories. And it's, you know, the thing is that it's not just the memory of Abba's house, but it's the memory of the people who lived around. I mean, if he had made a decision to live among the majority community, right? You know, it was a good decision. Because, you know, it gave us so much exposure. We were friends with each other. We didn't have to make an attempt to go and eat at somebody's house. We didn't have to say, okay, aaj hum Hinduon ke saath mein ye karenge. It was a way of life. We just went and we played with them and, you know, we were eating jalebi when some festival and whatever. It was just like a way of life. So I guess this, whoever, and you know, I will not name it, but did not like or did not appreciate the way a part of Ahmedabad was growing
and together. Together. And they wanted to basically dismantle that, you know, and that's what they did. Today you said you miss most of all not going back home, yes. Not having a house to go back to. Just tell us a few words about that. What does it mean for you not to have Gulbarg to go back to? Oh, I mean, it's, I definitely miss Abba. I was there for like 19 years, but I was very close to Abba. I mean, I know there are, you know, every family has like, I mean, 30 years back, right? I don't think fathers, at least I don't know fathers and daughters were so close like I was. I always told him, I mean, I was, one thing that I never regret is that I always, always said to him that I love him. I always hugged him. I spent hours and hours in his office because I didn't, there was no TV there, there was no, you know, nothing else. And I used to paint. So he used to sit with me for hours and I used to paint and actually, jab wo jo ghar jala hai, usme meri kitni sari paintings thi. Pencil paintings thi, do char jo bach gayi hai bas, baki sab chal gayi. Maine painting khatam nahi ki, ki unhone jaake frame karwa kar usko la kar lagai ho. You know, actually main aapko bataun, ye bahut bada waqia hai ki main kabhi India akeli nahi aayi, bachon ke saath mein hi aati thi. Mere do bete hain. लेकिन 2001 में, you know, I am not very pious religious, you know, लेकिन मैं 2001 में नवंबर में मैंने नजीद से कहा कि मुझे घर जाना है, तो उन्होंने कहा ठीक है, छुट्टियां आ रही है बच्चों की, तो दोनों बच्चों को लेकर, मैंने कहा नहीं, मुझे बच्चों के साथ नहीं जाना है, बच्चों के साथ जाओ तो उनका सब करना पड़ता है और वो भागते रहते हैं, घर कुछ लगती रहती है, आई जस्ट वॉन्ट टू गो बाय माई सेल्फ. तो इन्होंने कहा अगर, और मैंने कहा अब्बा को बताएंगे भी नहीं कि मैं आ रही हूँ. इन्होंने सच में ये कहा था कि हमारे अब्बा को तो अटैक आ जाएगा तुम्हें देख करके, तुम कैसे एकदम अचानक आ गई. मैंने कहा नहीं मैं जाऊँगी, मुझे बस, आई डोंट नो, समथिंग वाज टेलिंग मी दैट आई वांटेड टू गो. एंड दैट इज़, बिलीव मी, दैट इज़ द फैक्ट दैट आई ऑलवेज एम नॉट श्योर वेदर आई शुड थैंक द टाइम दैट आई स्पेंट विथ हिम और शुड आई जस्ट गेट सो अपसेट एंड क्वेश्चन एवरीथिंग दैट हैज़ हैपेंड टू मी एंड वाई मी. यू नो, एवरीबडी विल से दैट कि मेरे साथ में क्यों, मेरे साथ में क्यों. तो मैं वो 2001 में जब घर आई तो अकेली आई थी, बहुत टाइम था. सुबह में वो मुझे गाड़ी सिखाने ले गए, वो स्टिक शिफ्ट, मुझे कहते चलो मैं तुम्हें स्टिक शिफ्ट सिखाऊंगा बिकॉज आई डिडंट नो स्टिक शिफ्ट. और उनके पास में, यू नो, ही हैज़ बीन वर्किंग इन इंडिया, अहमदाबाद के अंदर कूलियों से लेके, तो जितने भी यूनियन लीडर जहाँ पर ये जो मिलों के इश्यूज थे वो सब के अंदर आ गए थे. ही वॉज अ लीडर, राइट. तो उनकी इतनी सारी तस्वीरें थी, वो सब ये जो शू बॉक्स होते हैं उसके अंदर सब जो लाकर पहले दिया करते थे उसमें रखी थी. तो हम दो दिन तक बैठे और हमने सारी तस्वीरें निकाली और मैंने कहा भाई ये कौन है, तो उन्होंने कहा ये हरिलाल गुप्ता हैं, ये मनु भाई पालकी वाला हैं. उन्होंने हर तस्वीर के पीछे लिखा कि वो कौन है, कौन सा साल है, कहाँ का है. मेरे पास में उनकी तस्वीरें हैं, जो यूनियन, जो कूलियों का जब प्रोटेस्ट हुआ था तो अहमदाबाद की कालूपुर की सड़क के ऊपर वो साइकिल लेके आगे जा रहे हैं और पोस्टर्स लगे हैं और हज़ारों लोग उनके पीछे हैं और वो सफ़ेद अपना शर्ट और हाफ स्लीव का शर्ट और उनकी खादी की पैंट्स, वो खादी ही पहनते थे, खादी का शर्ट पहनकर वो जा रहे हैं वहाँ से. उस पर उन्होंने लिखा कि ये जब कूलियों का ये हुआ था प्रोटेस्ट उसमें मैं था. तो मतलब उन्होंने सब मुझे बताया और मैंने वो पूरी सारी तस्वीरें जो थी उनको एक बक्से में डाली और मैं उनको अपने साथ US ले आई. इसलिए बच गई वो. मैंने उनको लाई वहाँ पर और मैंने उनको भी रख दी. मैंने कहा अभी तो मैं आई हूँ, 2001 नवंबर में तो घर पर थी मैं. इतना उन्होंने मेरे साथ में बैठ के हर चीज़ को लिखा और 2002 में पूरा घर जल गया. मेरे पास में उनकी हर तस्वीर और उनकी पूरी हैंडराइटिंग से सब संभाला हुआ रखा है. निश्रिन, आपने कहा कि आप जब दूसरी बहनों से मिलती हो जिन्होंने भी 5 फैमिली मेम्बर, 19 फैमिली मेम्बर, 25 फैमिली मेम्बर को खोया है, तो क्या बातचीत, क्या महसूस करते हैं आप? पुरानी बातें करते हैं, यू नो, लाइक यू, दस, असल में 10वां साल जो था गुलबर्ग सोसाइटी का, तब सब आए थे, सब आए थे. और हमको अब्बा ने एक इतनी अच्छी ज़िंदगी दी थी कि हम, हमारे हर तरह के दोस्त थे, यू नो, हम वहाँ पर रहे. आप अगर वहाँ जाओगे तो आप सोचोगे कि मतलब, लेकिन उन्होंने हमें वहाँ रख कर पूरी दुनिया के बारे में बताया. वो रशिया जाते थे तो रशिया से किताबें लेकर आते थे, हम पढ़ते थे उनको. मतलब हमें अगर कहीं पेंटिंग का शौक था तो हमें लेकर जाते थे, सब कुछ लेकर आते थे. वहीं पर उन्होंने हमको रखा, हमारे अच्छे से. मतलब मैं ये डिनाई, मुझे कभी कभी होता है कि हो सकता है कि उनकी कोई मजबूरी हो कि जिन बच्चों के साथ में हम खेलते थे वो अपने माँ बाप को लेकर हमें बचाने के लिए नहीं आए. वो लोग जिनकी दुकानों पर हम बैठ कर मस्ती करते थे वो दुकानें बंद करके वहाँ से चले गए. वो हमको
हमारे अब्बा को बचाने के लिए नहीं आए। मैं कभी सोचती हूँ कि मैं जाके उनसे सवाल करूँ कि आप कहाँ थे, मैंने किए भी हैं ये सवाल, मैं उनसे पूछती हूँ कि आप लोग इतना जानते थे उनको, इतने बरसों से जानते थे और वो इतनी मेहनत करते थे और वो इतने करीब थे सबके, तो आप लोग कहाँ थे उस दिन, मेरे अब्बा को आपने अकेला कैसे छोड़ दिया।